So yes guys, welcome back to my video and welcome back to the new year and a new day. This video is specially for animal lovers as well as for kids. Last time मैं जब यहाँ पे आया था वो तभी मैं 5th class में था. इसके बाद मैं कभी आया ही नहीं 15-20 सालों में. जैसे enter करते हो तो आपको 20 rupees की ये पार्किंग फॉर 4-wheeler इट इज 20 रुपीज एंड फॉर 2-wheelers इट इज 5 रुपीज. तो ये ध्यान में रखना. और यहाँ पे बहुत ज्यादा चेंजेस हो गए. सबसे ज्यादा तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ पेंगुइन्स देखने के लिए. यहाँ का अट्रैक्शन फिलहाल अभी पेंगुइन्स ही है एंड दे आर केप्ट इन वेरी लो टेम्परेचर और बहुत ही मेंटेन करना पड़ता है. एंड द चार्ज ऑफ द टिकट इज ओनली 50 रुपीज. मैं अभी आपको बताता हूँ चार्जेस क्या है और कैसा है. सो गाइस ये चार्ज पे आप रेट्स देख सकते हो. एडल्ट के चार्जेस है 50 रुपीज. चाइल्ड बिटवीन 3 to 12 ईयर्स इज 25. फैमिली 100. एंड अगर आप फोटो कैमरा यूज कर रहे हो तो उसके लिए 100 चार्ज होगा. एंड इफ यू आर यूजिंग अ वीडियो कैमरा दे यू विल बी चार्ज 300 रुपीज. ये मेन रोड है और यहाँ से एक्चुअली एंट्री होती है. एंड यहाँ पे लेफ्ट साइड में है पार्किंग. एंड यहाँ से आप सीधा जाओगे सीधा ये मेरे सामने म्यूजियम है और ये है टिकट काउंटर. एंड सीधा जाओगे तो यहाँ से एंट्री है. ये एक्चुअली एग्जिट है, यहाँ से एंट्री है. सो चलो गाइस एक्सप्लोर करते हैं. Yes guys, this is the very beautiful statue. So this is the statue of King Edward VII and this is the famous Kalagoda of Mumbai. Baikala Zoo, iska official name Veer Mata Jizabai Bhosle Udyan hai. It has many names like Mumbai Zoo, Baikala Zoo. It is one of the oldest public garden before independence. Iska naam Victoria Garden tha. Aur after independence naam rakha gaya Veer Mata Jizabai Bhosle Udyan, jo ki Chhatrapati Shivaji Maharaj ji ke mother ka naam hai. When you will enter, the first point is elephant and in total there are 22 points to cover. Elephants have around 150,000 muscle units in their trunk, which can hold up to 8 liters of water. That's very unique, right? Starting mein jab zoo khula tha, there were around 4 to 5 elephants, but abhi ek hi hai because all were shifted and mostly male attack karte hai. So coming to the next spot, the deer of India. India has the distinction of having the largest number of deer species in the world. Height of Sambar deer is more than human height. As you can see, the hippos are hiding inside water. बहुत ही ज़्यादा patience रखा था मैंने पर वो पानी में ही थे तो बस ज़्यादा नहीं देख पाया. Here is the spotted deer और यहाँ पे ब्लास का पूरा केस है. सो दीज आर द स्पॉटेड डियर्स. के बॉडी के ऊपर स्पॉट्स है इसीलिए उन्हें स्पॉटेड डियर्स बोलते हैं. दे हैव अ पावर ऑफ यूनिटी एज दे लिव इन लार्ज हर्ड्स टू प्रोटेक्ट देमसेल्व्स. देयर पॉपुलेशन इन इंडिया इज मोर देन 1 lakh. The eagle's eyes are at least 4 times sharper than humans. So guys, ये सामने birds paradise है. So we'll enter inside this. देखते हैं क्या है यहाँ पे. This is the bird paradise. और यहाँ से entry है.
गए हमारे नेक्स्ट स्टॉप पे जो है बर्ड्स पैराडाइज। यहाँ आपको वेरियस टाइप्स के स्पीशीज और वैरायटीज ऑफ बर्ड्स मिलेंगे। यहाँ पे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी आपको डिस्प्ले पे मिलेंगे। आई हाईली रिकमेंड यू गाइस टू रीड इट। So this is the difference between turtle and the tortoise. इन्होंने हम लोग ने पहले जो देखा वो turtles थे which lives in water and these are the tortoise which lives on land. The next we are moving towards aqua birds. So यहाँ पे सीधा चलते हैं and this is the aqua bird section on the right. So let's go. ये aqua birds है so we'll enter inside this और अच्छा बड़ा सा केस है यहाँ पे दिख रहा है so let's go and check it out. Aqua means water. Water में survive करने वाले birds आपको सारे देखने मिलेंगे. यहाँ पे एलिफेंट लायन वुल्फ बेयर लेपर्ड। इंडिया इज द ओनली कंट्री इन द वर्ल्ड विद नेटिव पॉपुलेशन ऑफ बोथ टाइगर्स एंड लायंस। वाओ नाइस। गाइस स्लॉट बियर देख लिया एंड आगे शायद से लेपर्ड है। Hyena's bite is the strongest of any mammal. Their strong jaws are filled with huge teeth and are capable of quickly grinding down bones. They also have an extraordinary ability to eat and digest bones, horns, and even teeth. They virtually eat the entire animal, leaving almost nothing behind. Thank you.
यस गाइस, कमिंग टू द नेक्स्ट स्पॉट, माय फेवरेट एनिमल लेपर्ड। लेपर्ड कैन वेट बिटवीन 45 टू 77 केजी। लेपर्ड का जो साउंड है वो ह्यूमन से 5 गुना ज़्यादा है। सो आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हो कि हाउ लाउड ही कैन रोर। सो गाइज, यहाँ पे चीता और लेपर्ड का डिफरेंस बताया हुआ है। एक्चुअली चीता इंडिया में इंस्टिंक्ट है एंड लेपर्ड्स आर मोस्टली फाउंड, और ये जो डिफरेंस है वो आप रीड कर लो, आपको पूरा आइडिया आ जाएगा चीताज और लेपर्ड में एक्चुअल में डिफरेंस क्या है। सो यस गाइज, अनदर थिंग, अगर घूमते घूमते आपको भूख लग जाए तो नो वरीज, यहाँ पे कैफे भी अवेलेबल है। सो आप यहाँ पे खाना, स्नैक्स जो भी है आपको ईजिली मिल जाएगा। और यहाँ पे दूसरा भी एक कैफ़े है जो पेंगुइन स्पॉट के एग्जैक्ट बाजू में है। सो नो वरीज। सो ऑन माय अनदर फेवरेट स्पॉट टाइगर, वी आर अंडर द टाइगर टेरिटरी। इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट टाइगर इज वन टाइगर कैन सेव 25 हेक्टर्स ऑफ फॉरेस्ट एंड ही हैज द कैपेबिलिटी टू डिसाइड वेदर द फॉरेस्ट इज हेल्दी और नॉट। स्टार्ट हो गए पर बहुत ज़्यादा भीड़ है। आई डोंट नो, इट्स ट्यूसडे और बहुत लोग हैं। आई डोंट नो क्या है, क्या रीज़न है, पर आज बहुत ज़्यादा क्राउड है। सो यस गाइस, कमिंग टू द एक्साइटिंग स्पॉट जो कि है पेंगुइन, हैम्बोल्ड पेंगुइन कक्ष। ये जो पेंगुइन्स है वो सियोल से लाए गए हैं जो कि साउथ कोरिया में है। इसे अप्रॉक्सीमेटली 5000 किलोमीटर दूरी से लाया गया है। यहाँ पे टोटल 7 पेंगुइन्स है, आप देख सकते हो। पेंगुइन्स हमेशा ग्रुप में पाए जाते हैं एंड सेकेंडली का सबसे हाइट ग्रुप 14,000 पेंगुइन्स रिकॉर्ड किया गया था। सो आप देख सकते हो इन्हें ग्रुप्स में ही रहना पसंद है। बस गाइस, मेरे पीछे ये हैम्बोल्ट पेंगुइन कक्षा है और मेरे पेंगुइन्स देख के हो गए। बस एक बात याद रखना, आपको बहुत चलना पड़ता है एंड यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको नए नए, बच्चों के लिए तो बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग है ये। एक कौन से कि कभी कभी एनिमल्स नहीं रहते, आई मीन रहते हैं पर वो सोते हैं या फिर एक कॉर्नर में बैठे रहते हैं, तो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट देखने के। जू चालू होते उसके एक घंटे के पहले आ जाना, बिकॉज तभी एनिमल्स कैसे फ्रेश रहते और जस्ट केज के बाहर निकलते तो दे रोम अराउंड। थोड़ी देर के बाद आप अगर लेट जाते हो, सेकेंड हाफ में जाते हो, तो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट फॉर यू टू सी द एनिमल्स, टू गेज द एनिमल्स। सो आपको नहीं दिख सकते या फिर लेजी रहेंगे या फिर एक जगह पे बैठे रहेंगे, दे विल नॉट बी एक्टिव। तो ये एक ध्यान में रखना। एंड टाइगर था पर ही वॉज हाइडिंग, क्योंकि मैं लेट आया, बिकॉज मैं लेट आया इसीलिए दैट्स द रीज़न मैं मेरा एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। फॉर अ बेटर एक्सपीरियंस फॉर यू, आई वॉन्ट यू टू एक्सपीरियंस बेटर देन मी, सो दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग, बहुत जल्दी आना, सो यू विल एन्जॉय इट। यही था पूरा जू का पूरा विजिट, और आप बताना गाइज आपको कैसा लगा। आई विल एक्सप्लोर न्यू थिंग्स फॉर यू गाइज, मेक वीडियोज फॉर यू गाइज, एंड द बेस्ट पार्ट आई लव्ड इज लेपर्ड एंड द पेंगुइन्स। वाओ, ही ज़्यादा मज़ा आ गया। एंड मतलब पेंगुइन्स को स्विम करते भी देख सकते हो आप, उनको लैंड पे भी देख सकते हो, आपने जैसे देखा बहुत मज़ा आ गया एंड इट्स वेरी रिफ्रेशिंग।
सिटी से बाहर आओ, आपको अलग सा फील आएगा यहाँ पे, एंड फैमिली को लेके आना, यू विल डेफिनेटली एंजॉय इट। आई प्रेफर यू सैटरडे संडे नहीं आना, एंड ऑन वेनसडे इट इज़ क्लोज्ड। अपना प्लान वो हिसाब से शेड्यूल करना, एंड टिल देन आई एंड माई वीडियो ओवर हियर। दिस इज योर मानस पाटिल व्लॉग साइनिंग आउट, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। टिल देन स्टे इजी, कीप इट सिंपल, बाय। एक सैड पार्ट है यहाँ पे, जब भी बर्ड्स केज में गए थे तभी यहाँ पे मेरे को रिटर्न गिफ्ट दिया, एंड ये देखो पूरा देख सकते हो, पैर पे लग गया, शर्ट पे लग गया, पूरा खराब हो गया। सो गाइस आप आई सजेस्ट टू कैरी योर अम्ब्रेला, बट यस ओवरऑल इट वाज वेरी नाइस, आई लव्ड इट। एंड गाइस ठीक है, एंड अभी मैं निकल रहा हूँ, एंड दैट्स इट फॉर टुडे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो गाइज प्लीज लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और गाइज पूरा वीडियो देखना, स्किप मत करना, कोई भी पार्ट स्किप मत करना। एनिमल्स का आपको जनरल नॉलेज शेयर किया है, डेफिनेटली देखना, और अगर वीडियोज है पिक्चर्स बहुत ही शॉर्ट स्पैन में रहेगा तो उसको स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। स्टे इजी, कीप इट सिंपल, बाय।